ये हमारा B6 मॉडल है, मैनुअल हाथ वाला। ये हाथ से चलेगा, इसमें वायर निकाल के दिखाएंगे। गाड़ी की वायर जीरो की, ये 1 mm की वायर, ये 1.5 mm की वायर, ये 2 mm की वायर। अब ये दिखाएंगे अब निकाल के कैसे निकलती है वायर मशीन में से। अभी हमने सारी वायर निकाली है। जीरो की वायर की देखो बिल्कुल फ्रेश माल निकलेगा। पीवीसी अलग और कॉपर अलग हो गया है। ये 1.5 mm की थी।